Hello everyone, welcome back again. I am Professor Salimullah from PG Mose College of Engineering, Wagholi, Pune. In this video lecture, we will learn about unit number 2, that is total quality management, in which you will learn about what are the key elements of the total quality management, what is the necessity or importance of total quality management, then advantages and then limitations. Okay, so let us learn one by one. Now, what is the total quality management? Okay, now the quality management means what? It is a management approach to long-term success through customer satisfaction. Total quality management kise kehte hai? Ek particular aisa management approach jiska long-term success hona chahiye through customer satisfaction. Customer satisfaction ko karke. Theek hai? Then it is also known as a set of management practices throughout the organization geared to ensure the organization consistently meets or exceeds customer requirements. Total quality management ko alag tarah se bhi define kar sakte hai ki aise bahut sare set of management practices hote hain jiske zariye organization ke jitne bhi रिक्वायरमेंट्स जितने भी कस्टमर के रिक्वायरमेंट्स है वो ऑर्गेनाइजेशन मीट्स और कंप्लीट कर सकती है. देन इट इज़ आल्सो स्ट्रॉन्ग फोकस ऑन प्रोसेस मेजरमेंट एंड कंट्रोल्स एज मीन्स ऑफ कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट. तो ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन का डेवलपमेंट होना या कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट होना इसको ही टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट कहते हैं. ओके, नाउ next, then what are the key elements of the total quality management? So first key element is the commitment and leadership of top management. So jo bhi top management mein persons hai unka main important focus hona hai, unki commitment hona hai, aur us commitment ke sath wo achhi si leadership bhi karni chahiye taaki ओवरऑल प्रोसेस में डेवलपमेंट हो जाए. ठीक है, नेक्स्ट होगा प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन. प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन इज द वेर मोस्ट इंपॉर्टेंट की एलिमेंट इन द टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट. विदाउट प्लानिंग वी कैन नॉट डू एनीथिंग. ओके, सो प्लानिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ईच एंड एवरी एक्टिविटी. नाउ नेक्स्ट इज टूल्स एंड टेक्निक्स. ओके, देर आर नंबर ऑफ टूल्स available in the market to improve the total quality management, that is the 7QC, that is the 7 quality control tools, Kaizen technique, Six Sigma. Okay, now with the help of that techniques we can improve the total quality management in the organization. Now again, education and training. Whatever the workers, whatever the laborers working in our organization, okay, we need to give a proper education and training to work effectively. Okay, so it is very important key element to for total quality management. Next is involvement. Every department should work together, should involve a quality practice. Okay, so all the stakeholders in the organizations should stuck to the quality. Okay, quality improvement. So everyone's involvement is very important, very essential to maintain the quality in organization. Now another most important key element is the teamwork. Okay, there are various departments in any organization, so all the departments comply the requirements of the requirement of the customers. They should focus on the final result. So work together is very important here. Okay, so teamwork can give the satisfaction. Teamwork can maintain the quality in any organization. Okay, now the next is measuring and feedback. Whatever the work going on the project, okay, it should measure, it should check through the competent authority, and feedback facility should be also be there so that we can focus on the deficiencies and can improve through this feedback.
ओके, सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टर्म. एंड लास्ट इज वर्किंग टुगेदर. ओके, दिस इज द लास्ट, वर्किंग टुगेदर. ओके, नाउ ग्रो एंड वर्किंग टुगेदर, दैट मीन्स इफ द पर्सन कैन वर्क फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, ओके, दे शुड वर्क टुगेदर फॉर मेंटेनिंग द क्वालिटी इन द प्रोडक्ट वॉट एवर दे आर प्रोड्यूस. ओके, सो दीज आर ऑल द टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट अप्रोच एंड द की एलिमेंट्स ऑफ TQM. ओके, नेक्स्ट, नेसेसिटी और इम्पोर्टेंस ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, दिस इज द सिलेबस टॉपिक. नाउ व्हाट, व्हाई द टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट इज इम्पोर्टेंस और नेसेसिटी. ओके, सो फर्स्ट टर्म इज ओवरऑल ग्रोथ. ओके, नाउ ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूड्स एम्प्लॉई, ओके, एंड द मैनेजमेंट, सो दे शुड ग्रो इक्वली. ओके, सो TQM with the help of total quality management can have an important and beneficial effect on employee and organizational development. Okay, by using the TQM system, employee as well as organization will develop. Next is long-term success. Okay, by having all the employees focus on quality management and continuous improvement, companies can establish and uphold cultural values which create long-term success to both the customers as well as the organization itself. तो इससे क्या होता है कि जितने भी employees है organization में, उनका focus किस पे होना चाहिए, quality management के ऊपर होना चाहिए, as well as continuous improvement के लिए होना चाहिए. Companies can establish and uphold cultural values. उसके बाद में companies जितने भी cultural values को establish करेगी, उनको uphold करेगी, जिसका result long term में बहुत सारा हो सकता है to both customers को as well as organization के लिए. Next, identify skills. Total quality management's focus on quality which helps identify skills deficiencies. Total quality management कहाँ focus करता है कि जितने भी employees काम कर रहे हैं organization में, उनके अंदर की skills को वो identify करता है, और skills के deficiencies कितने हैं, skill में कमजोरियाँ कितनी है वो find out करने का काम करता है, along with the necessary training. और उसके बाद में necessary training दिया जाता है, उसके बाद में उस deficiency को कम करने की भी कोशिश की जाती है. एजुकेशन एंड और मेंटरिंग टू एड्रेस दोज डिफिशेंसीज, मतलब TQMs कहाँ फोकस करता है, क्वालिटी विच हेल्प्स आइडेंटिफाई स्किल्स डिफिशेंसीज इन एम्प्लॉयज़ के अंदर के डिफिशेंसीज को आइडेंटिफाई करना, अलॉन्ग विद द नेसेसरी ट्रेनिंग, उसके बाद में ट्रेनिंग देना, एजुकेशन देना, मेंटरिंग करना, सो दैट दैट डिफिशेंसीज विल एड्रेस. देन टीम वर्क, विद द फोकस ऑन टीम वर्क, TQM लीड्स टू क्रिएशन of cross-functional teams and knowledge sharing. याद रखिए, टीम वर्क से क्या होता है, टीम वर्क में तो TQM कहाँ पर लीड कर रही है, टू द क्रिएशन ऑफ क्रॉस फंक्शनल टीम्स, मतलब जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो कभी कभी क्या होता है, डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में क्रॉस होने के चांसेस होते हैं, ठीक है, तो उसके वजह से क्या होता है कि कभी एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का काम की वजह से दूसरे पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का काम रुक जाता है, तो ऐसे नहीं होना चाहिए, इसको क्रॉस डिपार्टमेंट्स या क्रॉस फंक्शनल टीम्स कहते हैं. तो ये उनके अंदर क्या होनी चाहिए, कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, ठीक है, नॉलेज का शेयरिंग होना चाहिए, तब जाके वो पर्टिकुलर क्वालिटी हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट में अचीव कर सकते हैं. एंड देन लास्ट इज द इंक्रीज कोऑर्डिनेशन. नाउ विद द हेल्प ऑफ TQM वी कैन इंक्रीज द कोऑर्डिनेशन विद द हेल्प ऑफ कम्युनिकेशन एंड कोऑर्डिनेशन अक्रॉस डिस्परेट ग्रुप्स, जितने भी अलग अलग ग्रुप्स हैं उसके अंदर कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन अक्रॉस जितना भी है वो इम्प्रूव करने का काम TQM करता है. ग्रुप डिपेंड्स इंस्टीट्यूशनल नॉलेज, जितना भी इंस्टीट्यूशनल नॉलेज है उतना लेने की कोशिश करते हैं. एंड गिव्स कंपनीज मोर फ्लेक्सिबिलिटी इन डिप्लॉइंग पर्सनल, और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें जितने भी वर्कर्स हैं कंपनीज है उनको फ्लेक्सिबिलिटी दी जाती है, ठीक है, जितना भी इम्प्रूवमेंट का काम वो कर सकते हैं उस तरह से वो कर सकते, इम्प्रूवमेंट के लिए वो बहुत ज़रूरी है. सो इंक्रीज कोऑर्डिनेशन इज़ वन ऑफ द नेसेसरी एंड इम्पोर्टेंस ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट आर द एडवांटेजेस और बेनिफिट्स ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट.
Now, foremost important advantage is less product defects. Okay, on the principles of total quality management is that creation of products and services is done right the first time. जो भी काम करना है, जो भी product को या services को करना है, तो वो first जितना भी हो सके वो right होनी चाहिए, मतलब correct होनी चाहिए. This means that products ship with fewer defects. मतलब क्या होना चाहिए कि जितना हो सके उस product में या जितना जो भी हम construction में जो भी कुछ भी column beam या बना रहे हैं उसके अंदर कोई भी defect नहीं होना चाहिए. जितना हो सके कम defects यहाँ पे होने चाहिए. Okay, then which reduce product recalls, future customer support overhead and product fixes. ठीक है, उसके वजह से क्या होता है कि जो भी आप काम प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसके अंदर जितने भी डिफेक्ट्स कम हो सकते हैं उतना कम करो ताकि कस्टमर का सेटिस्फेक्शन बढ़ जाए. नेक्स्ट, सेटिस्फाइड कस्टमर्स. जैसे मैंने बताया कि अगर आप डिफेक्ट्स जितने भी हो प्रोडक्ट में या पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में कम हो उतना उसका सेटिस्फाइड कस्टमर का सेटिस्फैक्शन क्या होता है, बढ़ जाता है. हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स दैट मीट्स कस्टमर्स नीड्स रिजल्ट इन हायर कस्टमर सेटिस्फैक्शन. ओके, हाई कस्टमर सेटिस्फैक्शन इन टर्न कैन लीड टू इंक्रीज मार्केट शेयर. जितना भी अगर कस्टमर को हम सेटिस्फैक्शन देंगे उसके वजह से क्या होगा, मार्केट शेयर में इंक्रीज होगा, रिवेन्यू ग्रोथ होगा. ओके, एंड वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग इनिशिएटेड बाय कस्टमर्स. तो आपको ज़्यादा दिक्कत करने की ज़रूरत नहीं, वर्ड ऑफ माउथ के जरिए डायरेक्टली आपके पास कस्टमर चलता हुआ आ जाएगा अगर आपने कस्टमर्स के सेटिस्फाई के ऊपर ध्यान दिया. नेक्स्ट, लोअर कॉस्ट्स एज अ रिजल्ट ऑफ लेस प्रोडक्ट डिफेक्ट्स. अगर लास्ट में अगर प्रोडक्ट्स के डिफेक्ट्स बहुत कम हो गए, कंपनी सेव कॉस्ट ऑन कस्टमर सपोर्ट. अगर डिफेक्ट्स ही कम आ गए तो कंपनीज कस्टमर सपोर्ट के लिए जितना भी कॉस्ट वो स्पेंड करती है वो बच जाएगा, प्रोडक्ट रिप्लेसमेंट का भी कॉस्ट बढ़ जाएगा, फील्ड सर्विस का कॉस्ट बढ़ जाएगा एंड द क्रिएशन ऑफ प्रोडक्ट फिक्सेस. जितना भी प्रोडक्शन कर रहे उसका कॉस्ट कम होने के चांसेस में हो सकता है. द कॉस्ट सेविंग्स फ्लो टू द बॉटम लाइन क्रिएटिंग हायर प्रॉफिट मार्जिन. अगर ये जो कॉस्ट सेविंग फ्लो अगर जितना भी हो सकता है वो बॉटम लाइन में होगा तो ऑटोमेटिकली उनका प्रॉफिट मार्जिन ये बढ़ जाता है. ओके, नेक्स्ट, वेल डिफाइंड कल्चरल वैल्यूज. ओके, TQM की वजह से ऑर्गेनाइजेशंस दैट प्रैक्टिस TQM डेवलप एंड नर्चर कोर वैल्यूज अराउंड क्वालिटी मैनेजमेंट. क्वालिटी मैनेजमेंट के अराउंड ये TQM क्या डेवलप करता है, नर्चर कोर वैल्यूज. ओके, एंड कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट का वो माहौल बन जाता है. द TQM माइंडसेट परवेड्स अक्रॉस ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम हायरिंग टू इंटरनल प्रोसेस टू प्रोडक्ट डेवलपमेंट. TQM का माइंडसेट ही होता है कि जितने भी ऑर्गेनाइजेशन में लोग काम कर रहे हैं जब से वो हायरिंग किया है उस तब वहाँ पे भी क्वालिटी मेंटेन करना है, जब वो आते हैं काम पे वहाँ पे भी उनको प्रोसेस में अच्छे से लगाना है और प्रोडक्ट का डेवलपमेंट के ऊपर भी ध्यान देना है. तो ये एक वेल कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे हो सकता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए. ओके, नाउ अब लिमिटेशंस ऑफ TQM क्या होगा, अब लिमिटेशंस क्या आ सकते हैं. ओके, तो सबसे पहली बात लिमिटेशंस, व्हाट विल लिमिटेशंस. तो लिमिटेशंस में सबसे पहले क्या होगा, रिक्वायरमेंट ऑफ फेवरेबल कल्चर. ठीक है, तो TQM की वजह से क्या हो सकता है कि फेवरेबल कल्चर इन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने के चांसेस हो सकते हैं कि मुझे यहाँ पे काम करना अच्छा लगता है, एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय बोलेगा तो वहाँ पे ज़्यादा वो ध्यान देते रहेगा. ठीक है, तो वो फेवरेबल कल्चर की रिक्वायरमेंट बढ़ती बढ़ती चली जाएगी, तो ये लिमिटेशन हो सकता है. मैनेजमेंट कमिटमेंट एंड प्लानिंग, मैनेजमेंट कमिटमेंट एंड प्लानिंग यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वहाँ पे लिमिटेशन, सब जो भी टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का प्रोसेस है वो डिपेंड किसके ऊपर हो सकता है, जितने भी कमिटमेंट मैनेजमेंट ने किए हैं या प्लानिंग है उसके ऊपर वो डिपेंड रहता है.
नेक्स्ट थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट अगर ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ क्वालिटी मैनेजमेंट को ही ये मतलब फोकस करती है तो थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो सकता है, वहाँ पे फाइनेंशियल लॉसेस भी हो सकते हैं। देन लॉन्ग टर्म प्रोसेस एंड स्लो रिजल्ट्स विद स्लो रिजल्ट्स, ये जो क्वालिटी मैनेजमेंट की प्रोसेस है ये लॉन्ग टर्म है, लेंदी है और रिजल्ट धीरे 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 आते हैं। नेक्स्ट फेल्स टू प्रमोट क्रिएटिविटी, तो जितने भी क्वालिटी मैनेजमेंट के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया तो वहाँ पे क्रिएटिविटी को प्रमोट करना थोड़ा सा कम हो सकता है। तो ये तो थोड़े से लिमिटेशंस ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। ओके, नाउ आई होप यू अंडरस्टूड ऑल द कंसेप्ट्स रिगार्डिंग द नेसेसिटी, की एलिमेंट्स, एडवांटेजेस एंड लिमिटेशंस ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। इफ यू हैव एनी क्यूरी अबाउट दिस टॉपिक देन आस्क मी इन द कमेंट्स। ओके, देन in the next lecture we will see about what are the 7 quality control tools which is used in total quality management. Okay, now see you in the next lecture. Thank you so much.